नमस्कार, मैं हूँ रीमा जायसवाल। हसीन सपने पार्ट थर्ड, टाइपराइटर। हाँ, ये बात तो आप सही कह रहे हैं घोष बाबू। आजकल शादी ब्याह जोर ज़बरदस्ती से नहीं होता है। शादी ब्याह रजामंदी से होती है। हम किस जातीय धर्म से बिलोंग करते हैं ये मायने नहीं रखता है, बल्कि ये मायने रखता है कि हमारा आचरण कैसा है, क्या हम एक दूसरे के साथ रहने लायक हैं, हमारी अंडरस्टैंडिंग कैसी है, हम चीज़ों को समझ रहे हैं कि नहीं। हाँ अनिरुद्ध बाबू, तुमने एकदम सही कहा, लेकिन समय की उपापटक भी बहुत ही अजीब है। कुछ समझ में नहीं आता है, समय किस ओर जा रहा है, कहाँ जा रहा है। इसके लिए हमें लोगों को अच्छे से शिक्षा देना होगा। शिक्षा ही ऐसा मात्र है, रास्ता है जो लोगों को सही दिशा पे ले जाएगा। अच्छा घोष बाबू, ये बताइए, तो फिर क्या आप कभी वापस लौट के नहीं गए उसे देखने? एक बार वो रास्ते में मिली थी और उसने मुझे देखा और खुशी के मारे मैं तो पागल सा हो गया। मैंने उससे कहा, आइसक्रीम खाओगी? उसने कहा, हाँ क्यों नहीं। फिर मैंने कहा, तुम्हारा जीवन कैसा चल रहा है? तो वो बोली, ठीक चल रहा है। फिर क्या था, उसने मुझसे कहा, जब तुम बूढ़े हो जाओगे तो तुम्हारे साथ कौन रहेगा? तुम अकेले ही जीवन काटोगे, शादी कर लो। लेकिन कहते नहीं हैं, प्यार तो प्यार होता है। मैंने उससे कहा, तुम्हारी जैसी कोई लड़की मिल जाएगी तो कर लूँगा। फिर उसके बाद हम दोनों की आइसक्रीम ख़त्म हो गई, वो चली गई और मैं आ गया। फिर क्या, सारा दिन कोर्ट कचहरी में बीत जाता है, टाइपराइटर पे काम करते करते। समय ही नहीं मिलता है, कब समय बीत गया पता ही नहीं चला। अरे तो घोष बाबू, अभी कौन सी देर हुई है, क्या अब शादी नहीं करोगे? ऐसी बात नहीं है। मोहल्ले में एक मैडम आई हैं, मजूमदार जी, वो मुझे बहुत अच्छी लगती हैं। शायद मेरी ही एज की हो या मुझसे एक आध साल की छोटी हो। सोचता हूँ उनसे बात करूँ, उनका भी कोई नहीं है। ये तो बहुत खुशी की बात है। घोष बाबू, बधाई हो। अगर कोई दिक्कत हो तो बताओ, मैं भी चलूँगा तुम्हारा रिलेटिव बनके तुम्हारी शादी की बात करने। फिर क्या था। अच्छा ठीक है, कल मेरी दिल्ली की टिकट है। हाँ, खैरात पार्टी से मुझे टिकट मिल रहा है दिल्ली में। मैं एमएलए बन जाऊँगा तो तुम्हारे लिए ज़रूर कुछ ना कुछ करूँगा। नमस्कार, मैं हूँ रीमा जायसवाल। आशा करती हूँ टाइपराइटर आपको पसंद आया होगा।